अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे मज़े में होंगे। जैसा कि आजकल जो हालात चल रहे हैं, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, बलगम, तो इससे छुटकारे के लिए मैंने एक रेमेडी जो है सर्च की है। ये मैं बहुत सारी सर्चिंग के बाद जो है इस रिज़ल्ट पे आई हूँ, जो मैं आपको रेमेडी दे रही हूँ। इंशाल्लाह इससे आपको बहुत जल्द फ़ायदा होगा। तो मैं बताती हूँ मैंने इसमें क्या चीज़ें ली हैं। ये मैंने 1.5 इंच का जो है अदरक का टुकड़ा लिया है। इसको पील करके थोड़े से स्लाइस कर लिए हैं। और ये मैंने लहसुन लिया है कि देसी लहसुन है, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकती हैं। मैंने ये इसमें देसी लिया है। ये दालचीनी जो है ये इसकी 2 स्टिक्स लिए हैं। और सौंफ का मैंने जो है 1 टेबल स्पून से थोड़ा सा लेवल में है, तो वो मैंने लिया है। ठीक है, अब इसको मैं बताती हूँ क्या करना है। सबसे पहले ये आपने जिंजर लिया, इसको हल्का सा इससे क्रश करते हैं। ज़्यादा इस तरह कर लेने से क्या होगा कि इसका अर्क अच्छी तरह से निकल जाएगा। ये मैंने अदरक डाल ली, बाकी के इसमें पानी ले लिया है। तकरीबन आपको जितना चाहिए उससे आप डबल रखें। जैसे कि मुझे 2 कप चाहिए तो मैंने 4 कप जो है इसमें पानी डाला है। ये मैंने इसमें जिंजर ऐड किया है, गार्लिक, सिनेमन स्टिक्स, फेनल सीड्स, ये सब मैंने इसमें डाल दिए। एक लास्ट इंग्रेडिएंट है, वो मैं आखिर में डालूँगी, वो बताऊँगी आपको। अब इसको मैं चूल्हे पे रख देती हूँ इतना कि ये आधा रह जाए। जी देखें, अब ये हमारे 4th कप जब हमारे हाफ़ हो गए तो इसको हमने उतार लिया। तकरीबन आप इसको जो है 25 से 30 मिनट पकाएं मंदी आंच पे। ये हमारा डन हो गया। अब आप स्ट्रेन करके निकालना चाहे तो निकाल लें। मैं ऐसे ही निकाल रही हूँ क्योंकि मुझे इसमें ये सारा से सौंफ का आना अच्छा लगता है। अगर आपको यखनी का फ्लेवर चाहिए तो आप इसको एज इट इज़ पी सकते हैं, अदरवाइज़ इसमें आप ये अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें गुड़ ऐड कर लें। इसमें गुड़ ऐड कर लें और इस आप चाहें तो इसमें हनी भी ऐड कर सकते हैं। स्टार्ट। ये देखिए हमारा डन हो गया है। मैं आपको इसको कहती हूँ, इसको आपको जिसका पुराने से पुरानी खांसी है वो 10 दिन पी लें, इंशाअल्लाह ताला उनका जो है उनको बिल्कुल निजात मिल जाएगी। अदरवाइज़ इसको आप एक दिन में ही पियेंगे तो आपको फ़ायदा लगना शुरू हो जाएगा। 3 डेज़ में आप इंशाअल्लाह पुरसुकून हो जाएंगे और 10 डेज़ में आपका क्या कहते हैं जड़ से ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, आई होप को ये आपको वीडियो पसंद आई, और अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड फॉलो कीजिएगा। थैंक यू सो मच। चलती